फैन भी चाहिए, झूमर भी चाहिए, आप दोनों ले जाइए। ये देखिए, ऊपर पंखा, नीचे झूमर। ये आर्टिकल रहेगा आपका क्रिस्टल में। इसकी हवा भी काफी अच्छी रहेगी और ये 3 कलर मोड में है, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो जैसा कि आपने देखा, ये व्हाइट, वार्म व्हाइट और नेचुरल व्हाइट में रहने वाला है। तो ऐसे ही झूमर लेने के लिए आप हमें डीएम करें या नीचे दिए गए हमारे नंबर पर मैसेज करें।